तो हे नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कृष्णा और आज इस कमाल की वीडियो में आप लोगों को बताने वाला हूँ कैसे हम लोग किसी भी बजट स्मार्टफोन के अंदर भी सराउंड साउंड का इफेक्ट डाल सकते हैं। आपकी ऑडियो क्वालिटी बहुत ही ज्यादा तरीके से एनहांस हो जाएगी और आपको काफी बेटर ऑडियो क्वालिटी पहले के मुकाबले देखने को मिल जाएगी। इस वीडियो के अंत तक देखते रहिएगा, आपको बेस्ट और जेन्युइन ट्रिक बताने वाला हूँ कैसे आप सराउंड साउंड यानी फिर डोल्बी एटमॉस का एक फीचर जो होता है उसको अपने किसी भी एंड्रॉइड डिवाइस में इंस्टॉल कर सकते हैं। वीडियो के अंत तक देखते रहिएगा, चैनल को सब्सक्राइब, वीडियो को लाइक करना बिल्कुल मत भूलेगा। और आज इस कमाल की वीडियो को बिना टाइम गवाए शुरू करते हैं। मैं आगे बढ़ने से पहले आपको सॉरी बोलना चाहता हूँ कि बहुत टाइम से मैं वीडियो अपलोड नहीं कर पा रहा था। एक्चुअली में मेरे एग्जाम चल रहे थे और वीडियो की कुछ भी रूटीन, कुछ भी कंसिस्टेंसी नहीं बन रही थी। लेकिन अब मैं पूरी कोशिश रहूंगा कंसिस्टेंट रहने की यूट्यूब के ऊपर। मैं आप सभी लोगों के कमेंट्स पढ़ता हूँ, आप लोगों को काफी अच्छी लगती है वीडियो, मुझे काफी अच्छा लगता है। यही लाइक्स और कमेंट्स जो है मुझे मोटिवेशन देती हैं ऐसी अमेजिंग वीडियो लाने के लिए। सबसे पहले बता दो, कोई भी रूट की जरूरत नहीं पड़ेगी क्योंकि हमारा चैनल रूट फ्री है ऑलमोस्ट। एक तो वीडियो में शायद मैंने रूट के बारे में बताया है, बट ज्यादा मैं रूटिंग को सपोर्ट भी नहीं करता हूँ। और साथ ही में ये जो ट्रिक है वो आपके एंड्रॉइड डिवाइस के अंदर ही इनबिल्ट है, आती है। लेकिन बहुत से लोगों को पता नहीं है, बहुत से लोगों को पता है लेकिन मोस्टली लोगों को पता नहीं है। इस वीडियो को प्लीज एंड तक देखते रहेगा, लाइक जरूर कर दीजिएगा और शेयर भी कर सकते हैं। और वीडियो अब डेली आने वाली है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर से कर लीजिएगा। तो चलिए बिना टाइम गवाए ट्रिक की तरफ बढ़ते हैं। तो सॉरी गाइस, ये स्क्रीन में ही आप लोगों को देखना पड़ेगा। एक्चुअली में गंदे तरीके से टूट चुका है। खैर छोड़िए, आप लोगों को मैं बताता हूँ कि कैसे हम लोगों को सराउंड साउंड का मजा देना है। उसके लिए आपको कुछ भी नहीं चाहिए, बस एक एप्लीकेशन की जरूरत पड़ेगी जो आपके फोन में इनबिल्ट है, जिसका नाम है गूगल प्ले म्यूजिक। जी हाँ, तो गूगल प्ले म्यूजिक मैं यूज करता हूँ और उसके अंदर ही मुझे यूज करते करते ये फीचर मिला था। एक्चुअली में था तो काफी पहले का था, बट हमें ज्यादा पता नहीं होता, हम लोग ज्यादा मतलब कि ध्यान नहीं देते हैं ऐसी बातों पे। खैर ये देख सकते हैं, ये इस तरीके से आपको मैं फिलहाल मैंने म्यूजिक लाइब्रेरी खोल के रखा है, आपको बाय डिफॉल्ट होम पे दिखेगा। तो आप लोग को बस यहाँ से इसको सेटअप कर लेना है। सेटअप करने का कुछ ज्यादा काम नहीं है, बट इस तरीके से आप कर सकते हैं। और उसके बाद देखिए फिलहाल मैं डाउनलोडेड ऑनली स्विच कर देता हूँ। और अब यहाँ पे आप लोग को एक सेटिंग ऑप्शन देखना है। सबसे पहले तो आपको लेटेस्ट वर्जन में अपडेट कर लेना है ताकि कोई भी प्रॉब्लम देखने को ना मिले। उसके बाद आप लोगों को एक बार रिफ्रेश कर लेना है इंटरनेट कनेक्शन ऑन रख के। उसके बाद नीचे जाने के बाद आप लोगों को यहाँ पे इक्वलाइजर मिल जाता है और माइंड ब्लोइंग इक्वलाइजर है। यहाँ पे कोई भी आपको दिक्कत देखने को मिलेगी नहीं। देख सकते हैं यहाँ पे इक्वलाइजर दिखा रहा है और मैंने यहाँ पे फिलहाल नॉर्मल था ना, पहले यह था एफएक्स बूस्टर, बट मैंने इसको यूजर अपने हिसाब से इसको कस्टमाइज करके रखा है। और अगर आप इसको प्लेट कर देंगे, देख सकते हैं प्लेट, ये देख सकते हैं आप लोगों को बस यहाँ पे प्लेट को सिलेक्ट कर देना है और आप लोगों का काम यहाँ पर हो जाएगा। प्लेट सिलेक्ट करके इसको जैसे मैंने कि अगर वैसे ही यूज करेंगे आपको बहुत ही कमाल की साउंड देखने को मिलेगी। बस बैस बूस्टेड ऑन रखिए और उसके बाद बैक जाके मैं आपको एक गाना प्ले करके दिखाता हूँ। बहुत ज्यादा साउंड है, एक मिनट में माइक के पास लेके जा रही हूँ। ये फिलहाल देख सकते कितनी परसेंट वॉल्यूम है। तो देख सकते हैं बहुत माइंड ब्लोइंग आवाज आ रही है इसके अंदर से। बहुत ही कमाल का बेस मिलता है आप लोगों को, बहुत ही कमाल की साउंड मिलती है, कोई फालतू की नॉइस नहीं, पूरा सराउंड साउंड का इफेक्ट आपको इसमें देखने को मिलता है। तो अगर आप लोग सच में म्यूजिक के लवर हैं, आपको सच में गाने सुनने या म्यूजिक सुनना है, तो एक बार गूगल प्ले म्यूजिक में जाके इक्वलाइजर को ऑन करके एक बार जरूर देखिएगा। आई होप कि आप लोगों का जो एक्सपीरियंस है वो बहुत बहुत ज्यादा बढ़ जाएगा। तो दोस्तों आई होप आपको आज की कमाल की वीडियो काफी पसंद आई। अगर आपको वीडियो थोड़ी सी भी पसंद आती है तो जरूर से वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, बेल आइकन को दबाना बिल्कुल मत भूलिएगा ताकि आपको मेरी वीडियो की नोटिफिकेशन सबसे पहले मिल जाए जब भी मैं कोई नई वीडियो अपलोड करूं। तो चलिए गाइस, मिलते हैं आप सभी एक वीडियो के साथ, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम, धन्यवाद।